السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين محترم دوستو اور بزرگو آج انشاءاللہ العزیز نام اس پارے کے سوال و جواب میں سے گزریں گے آج نواں روزہ ہے اللہ رب العالمین ہمیں قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے تو نویں پارے کا جب آغاز ہوتا ہے تو اس میں شعیب علیہ السلام کے قوم کے سردار شعیب علیہ السلام کی قوم کا ذکر ہے کہ کس طرح شعیب علیہ السلام نے ان کو بلایا اللہ کے دین کی دعوت دی توحید کی دعوت دی لیکن وہی ہٹ درمی ما وجدنا علیہ آبانا ہم اپنے آبا و اجداد کے دین کو نہیں چھوڑیں گے اگرچہ اللہ رب العالمین نے کتنی ہی جگہوں پر فرمایا ہے اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون اگر تمہارے آبا و اجداد کسی وجہ سے ان کو دین کا علم نہیں تھا یا وہ اس کی ان کے پاس کوئی سمجھ بوجھ نہیں تھی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بلائنلی ان کو فالو کریں آپ کے پاس وَإِذَا قِيلَ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ جو اللہ نے آپ پر نازل کیا اس کی پیروی کرو تو ان کا جواب یہی ہوتا تھا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا جس پر ہمارے اپنے باپ دادا کو پائے اور آج کل کے اس جدید دور میں بھی ہماری وہی چیز جاری ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح ہمارے بہن بھائی ہمارے آبا اجداد کر رہے ہیں اس طرح کرتے ہیں بلکہ قرآن ہمارے پاس موجود ہے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمیں قرآن اور حدیث کے مطابق چلنا ہے ہم نے اپنی قبر میں جانا ہے ہم نے اللہ کو جواب دینا ہے اور ہر چیز کا جواب اللہ رب العالمین نے قرآن میں دے دیا ہے کسی کے پاس کوئی حجت نہیں رہے گی اور قیامت کے دن یہ سب لوگ جو اس طرح کی پیروی کرتے ہیں استبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم جو بلائنڈلی فالو کرتے ہیں قرآن حدیث کو سمجھتے نہیں قیامت کے دن جن کی پیروی کی جاتی ہے وہ بھی ان سے بیزار ہو جائیں گے اور یہ ان کو تلاش کریں گے لیکن ان کی کوئی مدد کرنے والا وہاں پر نہیں ہوگا وہاں پر انسان صرف اپنے کیے کا ساتھ دے گا تو اس میں بھی یہی ہے کہ شعیب علیہ السلام نے بڑا ان کو سمجھایا اللہ کی توحید کی دعوت دی لیکن وہ نہیں مانے تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ دنیاوی ترقی دنیاوی خوشحالی کا راز اسی میں ہے کہ تم اللہ کو وحدہ لا شریک سمجھو انبیاء پر ایمان لاؤ دنیا کی محنت کرو جو ٹیمپریری ٹائم عارضی وقت ایک مسافر خانہ ہے ہمارے لیے دنیا کی زندگی ہے جو وقت دیا ہے اس وقت کو اچھے طریقے سے گزارو اور آخرت بھی تمہاری جو ہے وہ کامیابی ہے جنت ملے گی دوزخ سے نجات ملے گی تو قرآن کے نزدیک ترقی اور خوشحالی کا راز جو اللہ نے دیا ہے وہ کیا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقُوا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ اگر یہ بستیوں والے ایمان لے آتے تقوی اختیار کرتے لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ تو ہم ان پر آسمان و زمین کی نعمتیں نچھاور کر دیتے لیکن کیا ہوا انہوں نے جھٹلایا اور پھر اللہ کے عذاب کا شکار ہو گئے اللہ کے نزدیک اسلام کے ظہور کے بعد یہود و نصارہ اور دوسرے سب لوگوں کے لیے نجات کا راستہ کیا ہے آیہ نمبر 157 سورہ آراف اللہ رب العالمین نے فرمایا الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث سو اللہ رب العالمین نے اس آیت میں فرمایا کہ وہ لوگ جو اس رسول یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں جو امی نبی ہیں جسے اپنے ہاں وہ تورات اور انجیل میں بھی لکھا ہوا پاتے ہیں اسپیشلی یہود و نصارہ کو مخاطب ہے وہ ان کو نیکی کا حکم کرتا ہے اور برے کاموں سے روکتا ہے وہ ان کے لیے سب پاک چیزیں اللہ کے حکم سے حلال کرتا ہے اور ان پر ناپاک چیزیں حرام کرتا ہے وہ ان پر ان کی جو بوجھ ہیں اور وہ قیدیں اتارتا ہے جو ان پر تھیں سو جو لوگ اس پر ایمان لائے اس کی حمایت کی اور اسے مدد دی وہ اس نور کے تابع ہوئے جو اس کے ساتھ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھیجا گیا یہی لوگ نجات پانے والے ہیں پھر سوال یہ ہے کیا رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم از یونیورسل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی ہیں اور آپ کی نبوت قیامت تک قائم دائم رہے گی اللہ رب العالمین نے فرمایا قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض آیہ نمبر 158 سورہ آراف کہہ دو اے لوگوں میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں اس کی حکومت آسمان اور زمین میں ہے اس اللہ کی حکومت اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں وہی زندہ کرتا ہے وہی مارتا ہے بس اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول جو امی نبی ہیں ان پر ایمان لاؤ جو کہ اللہ پر اور اس کے سب کلاموں پر یقین رکھتا ہے اور اس کی پیروی کرو تاکہ تم سیدھے راستے کی طرف ہدایت پاؤ رہنمائی فرماؤ پھر سوال یہ ہے
क्या बनी इसराइल अल्लाह की बड़ी लड़ली कौम रही है, इसे कौन सी नेमतें हासिल हुई। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह आराफ 141 में इसका जवाब दिया, वइज़ नजैनाकुम मिन आलि फिरऔन यसूमूनकुम सूअ अलअज़ाब युक़त्तिलूना अबनाअकुम वयस्तहयूना निसाअकुम फी ज़ालिकुम बलाउन मिन रब्बिकुम अज़ीम। ऐ बनी इसराइल, याद करो उस वक़्त को जब हमने तुम्हें फिरौन वालों से निजात दी, वो तुम्हें बड़ा आज़ाब देते थे, तुम्हारे बेटों को मार डालते थे, तुम्हारी औरतों को जिंदा रखते थे, और इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन का तुम पर बहुत बड़ा एहसान है। अल्लाह ने तुम्हें इस दर्दनाक चीज से, जो एक जिंदगी की बहुत बड़ी आजमाइश थी बच्चों का कत्ल होना, तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम पर एहसान किया, फिरौन से तुम्हें निजात दी। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन का दूसरा एहसान क्या था कि वाउरसन القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الارض ومغاربها التي باركنا ومغاربها, और हमने इन लोगों को वारिस बना दिया, सुभान अल्लाह, जो जमीन के मशरक व मगरब में कमजोर समझे जाते थे। फिर हमने हुक्म भेजा मूसा की तरफ जब इसकी कौम ने इससे पानी मांगा कि अनिज़र बी असाक अल हजर, कि तुम अपनी लाठी इस पत्थर पर मारो और इससे 12 चश्मे निकल पड़े। हर कबीला ने अपने घाट को, पीने वाली जगह को पहचान लिया, और हमने इन पर बादलों को साया किया, और हमने इन पर मन्नो सलवा अतारा, और हमने जो साफ सुथरी चीजें तुम्हें दी वो खाओ और अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करो। फिर सवाल बनी इसराइल का, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो तमाम ये नेमतें अता फरमाई, फिरौन से निजात दी, मन्नो सलवा अतारा, और मशरक व मगरब में जो ज़ईफ समझे जाते थे उनको हुकूमतें अता की, तो अब उनका रिस्पांस क्या था। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका जवाब दिया, आया नंबर 138, वजा वजना भी बनाई इसराइल बाहर फाता लाखों भी यकून अला अस्माम अल्लाह रदर देन कि उस अल्लाह वहदहु ला शरीक को अपना मालिक व खालिक समझते। तो हुआ क्या, हमने बनी इसराइल को दरिया से पार उतारा, जब उन्होंने दरिया क्रॉस किया तो एक ऐसी कौम को देखा जो अपने बुतों को पूजने में मसरूफ थी, तो कहने लगे, है मूसा क्या हमारे लिए भी तुम ऐसा मबूद बना सकते हो जिसकी हम इबादत करें। सुभान अल्लाह, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमतों का शुक्र करने की बजाय फिर वही पुरानी रवश पर चल पड़े। फिर उन्होंने एक और काम क्या किया, वत्तखद कौम मूसा मिन बादी मिन हुलीयिहिम इजलन जसद लहु खुवार, मूसा अलैहि सलाम की कौम ने उनके जाने के बाद अपने जेवरों से एक बछड़ा बना लिया जो एक जिस्म था जिसमें गाय की आवाज थी। तो क्या उन्होंने ये ना देखा कि ये जो मुजस्मा बनाया गया है ना इनकी बात सुनता है, ना इन्हें सीधे रास्ते की तरफ गामजन करता है, तो उसको अपना खुदा समझ लिया, कैसे ये लोग जालिम थे। फिर एक और बात की, फबदल जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको हुक्म दिया, जो कलमा दिया उसको ही बदल दिया। फिर अल्लाह ने इन पर आसमान से अजाब नाजिल फरमाया क्योंकि उन्होंने अपने जुल्मों की सजा पाई। बनी इसराइल यहूद को अल्लाह ने क्या सजा दी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आया नंबर 156 में, सूरह आराफ चल रही है, फरमा नसू मा ज़ुकिरू बिही अंजैनल्लज़ीना यनहूना अनिस्सू, फिर जब वो अल्लाह के हुक्मों को भूल गए जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको बताई थी, समझाई दी, तो हमने इन्हें निजात दी जो बुरे काम से मना करते थे, और जालिमों को इनकी नाफरमानी के बाद बुरे अजाब में पकड़ा। फलम्मा नसू मा ज़ुकिरू बिही अंजैनल्लज़ीना यनहूना अनिस्सू, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसमें बताया कि उनको फिर कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अजाब में पकड़ा। फलम्मा आताऊ अम्मानू अन्हु कुल्ला लहुम कूनू किरदन खासीन, और जब वो इस काम में हद से बढ़ गए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी शक्लों को तब्दील कर दिया और उनको ऐसी सजा दी कि उनकी शक्लें तब्दील करके बंदरों की शक्ल में उनको तब्दील कर दिया, उनकी शक्लें बंदरों वाली बन गई। जब इंसान अल्लाह की नाफरमानी करते हद से गुजरता है, तो ये अल्लाह ने कुरान में उन लोगों की निशानियां बयान की हैं, हमें भी इन चीज़ों से बचना चाहिए और अल्लाह की नाफरमानी से हर वक्त अपने आप को बचाना चाहिए। वह इस्ताज़दा रब्बुका लयबसन्ना अलैहिम इला यौमिल क़ियामति मन यसूमुहुम सूअ अलअज़ाब, और याद करो जब तेरे रब ने खबर दी थी कि इन यहूद पर क़ियामत के दिन तक ऐसा शख्स जरूर मुसल्लत रहेगा, बेचता रहूंगा, जो इन्हें अजाब देता रहे, बेशक तेरा रब जल्द अजाब देने वाला है, तहकीक वो बख्शने वाला मेहरबान भी है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का निज़ाम है और ये क़ियामत तक ये चीज़ चलती रहेगी। आज अगर बुरे हालात हैं मुसलमानों के, तो अल्लाह की फरमाबरदारी की वजह से अच्छे हालात भी आएंगे। ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे, इस्लाम का बोल बाला होगा, सिर्फ इस्लाम की जो अल्लाह ने ताकत गालब करनी है अपने वादे को पूरा फरमाएंगे। दोज़ख का शिकार होने वाले इंसानों की अलामत क्या है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने
आया नंबर 179 में ये बताया वाला का जरा ना जहन्नम कसीर मिनल जिन्न वल इंस लहुम कुलूब ला यफकहून बिहा वलहुम आयुन ला युबसिरून बिहा वलहुम आदान ला यस्मऊन बिहा उलाइका कल अनआम। हम दोज़ख को जिन्न और इंसानों से भरेंगे, क्यों? ये ऐसे लोग थे, कुलूब ला यफकहून बिहा, दिल हैं लेकिन समझते नहीं, आयुन ला युबसिरून बिहा, दुनिया के इर्द गिर्द कितनी अल्लाह की निशानियां हैं, अल्लाह कहते हैं अफला ताकिलून, तुम अपनी अकल को अपनी विजडम को इस्तेमाल नहीं करते, देखते नहीं कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन बेबस कर देते हैं। वकाई मिन कर इतना अहलकना वही जालिम, हमने कितनी ही ऐसी बस्तियों को हलाक किया और उनके रहने वाले जुल्म करते थे। ये जो अल्लाह ने सीज कर दी है कोरोना की वजह से, शहरों को बंद कर दिया, लोगों को बंद कर दिया, ये अल्लाह के जुनूद है। वमा यालम जुनूद रब्बी का इल्ला, अल्लाह की ताकतों को कोई इंसान पहचान नहीं सकता, ये अल्लाह के लश्करों का कोई जवाब नहीं, बड़ी बड़ी दुनिया की ताकतें सरनगू हो गई। तो आयनुल्लाह युबसिर, आंखें थी लेकिन देखते नहीं थे, आजानुल्लाह यस्माउन बिहा, कान थे लेकिन सुनते नहीं थे, नसीहत हासिल नहीं करते थे, उलाइका कल अनआम बल हुम अज़ल, कहा ये जानवर तो बाज़कात कोई इल्म रखते हैं, उनकी ज़हानत होती है कि सर वो अपने बच्चों को महफूज रखते हैं, ये तो जानवर से भी बेगुजरे और ये गाफिल लोग हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें महफूज फरमाए। अल्लाह नाफरमान और काफर को उसी वक्त सजा क्यों नहीं देता, इन्हें मोहलत क्यों मिलती रहती है? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 82-83 सूरह आराफ में फरमाया, वल्लज़ीन कज़्ज़बू बिआयातिना सनस्तदरिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून, जिन्होंने हमारी आयतों को जुटलाया हम इन्हें आहिस्ता आहिस्ता पकड़ेंगे। एकदम तो क़यामत आएगी, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया के अंदर आप हिस्ट्री पढ़ के देख लें कैसे कैसे ज़ालिम हुक्मरानों के अल्लाह ने एंड ऑफ द डे उनको पकड़ा, उनको सजा दी, उनकी हुकूमतें ख़त्म की, उनको जलील और रसवा किया, ये सारी चीज़ें अल्लाह ने कुरान में बताई हैं। और अल्लाह इंसान को मोहलत देता है, कुफार को मुसलमान को मोहलत देता है, इतना वो अरहमुर रहीमीन है। अब देखें कितने लोग हैं जो खुदा की जात के ही मुनकर हैं, जो अपने आप को बड़े मॉडर्न कहते हैं, अल्लाह की निशानियों को साइंसी तौर पर भी, जो अल्लाह ने 800-1400 साल पहले कुरान में नाजिल किया था, साइंस प्रूव कर रही है, लेकिन अल्लाह के नाफरमान बागी हो गया, अल्लाह को नहीं मानते, लेकिन अल्लाह उनको दे रहा है खाने पीने के लिए, सबको दे रहा है। वो शेख सादी ने कहा था ना कि ए करीमा रुसान ने खाब गबर तरसा वजीफा खुरदारी, दोस्ता रा कुजा करी महरूम, तू के बाद दुश्मना नजरदारी। जो खुदा को नहीं मानते, अल्लाह को खालिक और मालिक नहीं मानते, खुदा पर यकीन नहीं रखते, अल्लाह तो उनको भी दे रहा है, तो अल्लाह तुम्हें क्यों नहीं देगा अगर तुम अल्लाह पर ईमान रहोगे, जब वो जालमों को ना मानने का भी देता है। दोस्तों राह को जाकर नहीं महरूम, अपने दोस्तों को कैसे महरूम रखेगा, तो के बाद दुश्मन नजरदारी, वो तो दुश्मनों पर उसके जो मुनकर हैं उनको भी देता है। तो ये अल्लाह का कानून है कि अल्लाह फौरी नहीं पकड़ते, अल्लाह मोहलत देते। वो उमली लहू मिन्ना कैदी मतीन, और मैंने इन्हें मोहलत दी है और मोहलत देता रहूंगा, बेशक मेरी तदबीर बड़ी मजबूत है। फिर लोग पूछते हैं, यस अरुण का अनिसा, क्यामत कब आएगी? आया नंबर 187। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, क़यामत के मुतल्लिक ऐ प्यारे हबीब तुझसे पूछते हैं, तो इसकी आमद का कौन सा वक़्त है? कह दो इसकी खबर तो मेरे रब के ही पास है, वही इसे इसके वक़्त पर ज़ाहर करेगा, इसे दिखाएगा। वो आसमानों और ज़मीन में भारी बात है, वो तुम पर महज अचानक आ जाएगी। तो इससे पूछते हैं, गोया कि इसकी तलाश में लगा हुआ है, कह दो इसकी खबर ख़ास अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के पास है, लेकिन अक्सर लोग नहीं समझते। तो ये सारा मामला जो है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो पिगारे हबीब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को फरमाया, आपने हर चीज़ को पूरी तरह अपनी उम्मत को पहुँचा दिया। जिन चीज़ों का इल्म नहीं दिया गया, जिन चीज़ों का इल्म अल्लाह के पास है, वो अल्लाह के पास ही रहेगा, उनमें से क़यामत का इल्म भी है। अब फिर कुरान के पढ़ने के आदाब, वइज़ा क़ुरिया अल-क़ुरान फ़स्तमिऊ लहू वअन्सितू लअल्लकुम तुरहमून, मुख्तलिफ़ मुफस्सिरीन ने कहा है कि जब कुरान पढ़ा जाता था तो कुफ़ार का रवैया ये था, وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون, कि जब कुरान पढ़ा जाए शोर मचाओ, उस कुरान को इतना तुम्हारा शोर होना चाहिए कि तुम्हारे जो लोग हैं उन पर गालिब आ जाएं, तो वलगौ लअल्लकुम तगलिबून, तो ये उनकी थिंकिंग थी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका जवाब ये दिया, व इज़ा कुरी अल कुरान, जब कुरान पढ़ा जाए, फस्तमी लहू, उसको खामोशी से सुनो, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए। तो अब बात यह है कि उनका रवैया यह था, और ये मक्के के आयते हैं, वहां पर इसका जिक्र हुआ,
कि वो शोर मचाते थे। तो अल्लाह ने कहा वाइदा कुरी अल कुरान, मुसलमान हो या काफर, जब कुरान पढ़ा जाए उसको खामोशी से सुनो। वो कहते थे ला तस्मऊ लिहाज अल कुरान, इस कुरान को ना सुनो, वलगो शोर डालो। तो अल्लाह ने कहा वाइदा कुरी अल कुरान फस्तमीउ लहू, जब कुरान सुनो तो खामोशी से सुनो। अल्लाह ने कहा सुनो, तो वो कहते थे वलगो शोर करो। वो कहते थे अल्लाह तगलिबून, तुम गालब आ जाओ। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अल्लाह तुम रहम, ताकि तुम पर रहम किया जाए। तो ये आयत जो है उन कुफार के बारे में है, और इससे पहले जो सारा जिक्र हो रहा है वो मुशरिकीन का कुफार का जिक्र हो रहा है। पूरे अल कुरान फस्तमीउ, अगर इनकी पिछली आयत जो इनसे पहले पहले गुजरी है इस आयत से पहले, तो उन आयतों में कुफार का मुशरिकीन का जिक्र हो रहा। तो इस आयत को सूरत फातिहा से जोड़ना के इमाम के पीछे सूरत फातिहा नहीं पढ़नी चाहिए, जब इमाम पढ़ रहा हो तो खामोश होना चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया के सवाए सूरत फातिहा के, ला सलात अली मन लम यकरा बिफातिहा किताब, सूरत फातिहा के पढ़े बगैर नमाज नहीं होती, कोई नमाज नहीं होती, खा वो सिर्री नमाज हो या जहरी हो, खामोशी वाली हो या करात वाली हो, सूरत फातिहा मस्त पढ़नी है हर नमाज में, नमाज जनाजा में। ये जो अल्लाह का रहम है वो ये है कि सूरत फातिहा के अलावा जो जितनी तलावत की जाती है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैंने देखा कि तुम मेरे पीछे पढ़ते हो, साहबा ने कहा हाँ अल्लाह के रसूल हम आपके साथ साथ पढ़ते, आपने फरमाया कि सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ सकते हैं, बाकी की रात आपको खामोशी से सुननी चाहिए, नंबर वन। नंबर टू कि इसके बगैर कोई नमाज नहीं होती। नंबर थ्री ये है कि इंसान जब अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ता है तो अल्लाह रब्बिल आलमीन जवाब देते हैं, हमीदनी अब्दी मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की, अर्रहमान अर्रहीम असना अली अब्दी मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की, मेरी तस्बीह बयान की। फिर जब वो कहते हैं मालिक यौमिद्दीन तो अल्लाह रब्बिल आलमीन कहते हैं मज्जदनी अब्दी मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। तो इसका मतलब है जब इंसान सूरह फातिहा पढ़ता है तो अल्लाह रब्बिल आलमीन उसको जवाब देते हैं। कितनी अल्लाह की ये रहमत है, अल्लाह की अजमत है कि अल्लाह हर इंसान को जवाब देता है, क्योंकि वो अल्लाह है। हम तो दो आदमियों की बात नहीं सुन सकते, कहते भाई खामोश हो जाओ पहले मुझे उसकी बात सुनने दो। वो अल्लाह है, उसकी ताकतें इतनी ज्यादा हैं कि हमारी जो सोच है वो खत्म हो सकती है, लेकिन अल्लाह ताकतों का मालिक है। कितना बड़ा आनर है, कितना बड़ा एजाज है कि हम अल्लाह के दर पर भी आए और अल्लाह से हम कलाम ना हो, अल्लाह से ना मांगे। अल्लाह कहते हैं कसम तो बेनी बेन अब्दी, सूरत फातिहा को मैंने अपने और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर लिया है, पहला हिस्सा वो मेरी तारीफ करता है, बुजुर्गी बयान करता है, मेरी सना बयान करता है, और दूसरे हिस्से में या कनाबुद या कनस्ताइन इहदिन सिरात मुस्तकीम, आगे जाके वो सीधे रास्ते की दुआ मांगता है, उन लोगों का रास्ता मांगता है जिन पर इनाम किया, उन लोगों के रास्ते से पनाह मांगता है जिन पर अल्लाह का गजब हुआ और वो गुमराह हुए। तो कितना बड़ा आनर है, लेकिन इस आयत को चस्पा दिया गया है कि इमाम जब किरात करे तो खामोशी सुनो। ये तो कुफार की उन हरकत का जो वो कहते थे वल गौफीर अल्लाह शोर डालो ताकि तुम गालब आ जाओ, तो अल्लाह ने कहा नहीं, जब कुरान पढ़ा जाए उसको खामोशी सुनो, अल्लाह तुम पर रहम फरमाए। तो मेरे भाइयों, जब सारी नमाज इंसान खामोशी से बाकी पढ़ता है तो ये भी खामोशी से पढ़ी जा सकती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे, आपने फरमाया कि खड़े हो जाओ दो रकत नफल पढ़ो, अल्लाह के रसूल खुतबा दे रहे हैं तो सहाबा को दिया कि पढ़ो, तो इसका मतलब यह है कि खुतबा जारी था तो साहबा ने खामोशी से अपनी नमाज को मुकम्मल किया। और इसका कई इतराज करने वाले बड़ा अजीब सा इतराज भी करते हैं कि देखें कि नमाज हो रही होती है सुबह की और लोग आके फजर की सुनते पढ़ रहे थे, इमाम कुरात कर रहा होता है तो उस वक्त वो खामोशी से पढ़ रहे थे, हालांकि हजूर ने फरमाया कि जब फर्ज नमाज खड़ी हो जाए उस वक्त कोई नमाज होती नहीं। तो फर्ज सुनतों की जो सुबह की सुनते हैं, आपने फरमाया कि अगर तुम्हें घोड़े भी तुम्हारे ऊपर से गुजर दें, तुम्हें क्रश कर दें, ऐसी सख्त हालत भी हो तो फिर भी फजर की सुनते नहीं छोड़नी, इतना उनका मुकाम है। तो इसलिए बाज लोग इस अंडरस्टैंड करते हैं कि नहीं फर्ज भी हो रहे हैं तो इनकी सुनते पढ़ने, क्योंकि इनकी अहमियत बहुत ज्यादा है। हाँ सुनते की जो फजर की सुनते हैं बड़ी अहमियत है, लेकिन हजूर ने यह भी फरमाया कि जब फर्ज नमाज खड़ी हो जाए उसके बाद नमाज कोई नहीं होती। हाँ जब आप नमाज पढ़ लें आराम से अपनी तस्बीहत पढ़ के, जो आपकी रह गई है सुनते उनको बाद में अदा कर लें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस मिलती हैं कि आपने सुनते नमाज फर्ज के बाद भी अदा की है। एक दफा तो आप घर चले गए थे तो आपने घर में जाके जो सुनते रह गई थी उनको जाके अदा की, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक्सर मामूल था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
अपने सुनते जो है वो अक्सर अपने घर में पढ़ा करते थे। तो मकसद यह है कि जो सुनते रह भी जाएं उनका भी इतना एहतमाम था, नवाफल का, सुनतों का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बाद में भी पढ़ लिया करते थे। तो मेरे भाइयों, ये अल्लाह का एक अजाज़ है। सारी नमाज हम खामोशी से पढ़ते हैं। सूरह फातिहा पढ़ लेने से एक तो आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ हम कलाम होते हैं, अल्लाह आपको जवाब देता है। बाकी सारी नमाज हम अल्लाह से दुआ करते हैं, दरख्वास्तें करते हैं, लेकिन सूरह फातिहा के मुतल्लिक यह है कि अल्लाह ताला फौरी तौर पर उनका जवाब देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लाह कहते हैं, हमीदा नहीं अब्दी, अर्रहमान रहीम अल्लाह कहते हैं, असना अली अब्दी, मालिक यौमिद्दीन मज्जदा नहीं अब्दी। कितने इंसान के लिए ये सुकून का बायस है। तो बात कोई भी नहीं है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक चलते हुए इमाम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़े, आप अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ लें, वो अर्रहमान रहीम पढ़े। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हर आयत को ठहर ठहर के पढ़ना चाहिए। इसमें भी ये हिकमत मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात में हिकमत है, ताकि पढ़ने वाले पीछे से आराम से पढ़ लें। अगर कोई बाकी हिस्सा रह जाए, जब इमाम आमीन करके थोड़ा सा वक्फा देता है, तो जिन लोगों की रह जाती है वो उस वक्फे में अपनी सूरत फातिहा को मुकम्मल कर सकते हैं। फिर हजूर ने फरमाया कि जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन से मिल जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके तमाम पिछले गुनाहों को माफ़ फरमाते हैं। तो बहुत ज़्यादा अहमियत है मेरे भाई। ये जो चीज़ है ना, माल फ़ैना अली अबाना, हम अपने अबाउदाद की, अपने शुयूख की ही पैरवी करेंगे, नहीं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मुकद्दम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। फिर आगे सूरह अनफाल शुरू हो जाती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसमें मोमिनों की एक खसूसियत, जो पांच खसूसियत इसमें जिक्र की है, कि जब अल्लाह का जिक्र, इन्ना मुमिनीन ज़िक्रुल्लाह वजिलत कुलूबहुम, जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल जो हैं वो अल्लाह के खौफ से कांप जाते हैं। वह इज़ा तुलियत अली आयत ज़ात ईमाना, जब फिर कुरान और हदीस का मामला आ जाता है तो अपने आप को सुनगु करते हैं और उनका ईमान ज्यादा हो जाता है, क्योंकि वह अतीउल्लाह व अतीउर रसूल पर अमल करते हैं। और फिर तीसरी बात, वह अला रब्बिहिम यतवक्कलून, वो अपने रब पर तवक्कल और भरोसा करते हैं। जो काम उनकी कोशिश में है, मेहनत कर रहे हैं, सब कुछ करने के बाद अल्लाह पर भरोसा करते हैं। फिर अल्लज़ीन युक़ीमूना सलात मिम्मा रज़क़हुम युन्फ़िकून, नमाजों को कायम करते हैं और जो रिज़्क़ दिया उसमें से खर्च करते हैं। फिर वत्तकू फितनत अल्ला तुसीबन अल्लज़ीन ज़लमू मिनकुम ख़ासा, जब अल्लाह की पकड़ आती है तो वो उसमें नेक व बद सब जो हैं अजाब में मुबतला होते हैं। अब जब फ्लड आ जाएगा, वो ये नहीं देखेगा कि अच्छा मुखल कौन मुसलमान है, नेक कौन है, मुत्तकी कौन है, हाजी साहब कौन है, गुनाहगार कौन है। सैलाब ने सबको जो है ना वो ले जाना है बहा के। तो जब अल्लाह की पनिशमेंट आती है तो उसमें जानवर भी बेगुनाह मारे जाते हैं, दूसरे जो अल्लाह की मखलूक हैं वो भी सफ़र करती हैं। तो गलतियां इंसान की होती हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तुम नेकी के हुक्म करते रहोगे, बुराई से रोकते रहोगे, तो अल्लाह की रहमतें आती रहेंगी। लेकिन जब आपने ये दो चीज़ें तर्क कर दी तो आप दुआएं करोगे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल नहीं करेगा। मेरे भाइयों, देखें हम आज किस दौर में गुजर रहे हैं। क्या हम आज सेल्फिश नहीं हो गए? हम ये नहीं कहते कि लेट हिम माइंड इज ओन बिजनेस, अगर वो करता है वो करे, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है? नहीं मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की जिम्मेदारी है कि नेकी का हुक्म करते रहें, बुराई से मना करते रहें, फिर दुआएं कबूल होंगी, वगरना दुआएं कबूल नहीं होंगी। और आज हम ये देख रहे हैं, नेको बद सब रगड़े जा रहे हैं। क्यों? हमने ये फरीजा छोड़ दिया, हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही। हमें बाहर का तो और चीज, हर फैमिली में इतनी ज्यादा आजमाइशें हैं, बच्चों का नाफरमान होना, बच्चों का दीन से वाबस्ता ना होना, माँ बाप का अदब एहतराम ना करना, ये चीजें हम अपनी आंखों से नहीं देख रहे। तो ये चीज है, खा बच्चे जवान हैं, शादीशुदा हैं, जब तक वो आपके पास हैं, ये आपका फर्ज है कि उनको भी नमाज का हुक्म देते रहें, अच्छाई से का हुक्म देते रहें, बुरे कामों से मना करते रहें। अपने पिछले गुनाह कैसे माफ करवाए जाएं? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका जवाब दिया, आयत नंबर 38, कुल लिल्लज़ीन कफरू इन तौयुगफर लहुम मा कद सलफ व इन यऊदू फकद मज़त सुन्नतुल अव्वलीन। इनसे कह दो, काफरों से, अगर वो बाज आ जाएं, जो कुछ गुजर चुका गुजर चुका, वो इन्हें अगर वो बाज आ जाते हैं तो इन्हें माफ कर दिया जाएगा। तो हम लोगों के लिए, सब लोगों के लिए रास्ता यही है कि रमजान का महीना है, ज्यादा से ज्यादा इस्तगफार किया जाए, तौबा की जाए, अल्लाह से गुनाहों की माफी मांगी जाए। हजूर ने फरमाया, दो हदीसे, मन साम रमजान ईमान व एहतसाबन गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बिही। जो इंसान रोजे रखता है, मन काम रमजान ईमान, सेम हदीस है, एक लफ्ज का फर्क है, उधर साम है इधर काम है, के रोजे रखता है, क्याम करता है, अल्लाह से अजर की उम्मीद रखता है, अल्लाह उसके तमाम पिछले गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये छोटी कोशिश की है,
अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपनी इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपनी कमियों कोताहियों को देखने की, उनको रिमूव करने की तौफीक अता फरमाए और सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें उन लोगों में कर ले जिनके रोज़े कबूल हो जाएँ, जिनका क़याम कबूल हो जाए, और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके सारे गुनाहों को माफ़ कर दे। एक छोटी सी बात रह गई थी, वो मसा के मतलब मैंने कहा था, तो तरतीब थोड़ी सी उल्ट होगी कि मसा करने का तरीका यह है कि इंसान पाक ज़मीन पर हाथ मारे, हाथ साफ करे, फमसाउ बी वुजूहिकुम फस अपने चेहरे पे फेरे, व अयदीयकुम उसके बाद अपने हाथों पे ऐसे फेरे, ये मसा है। ऐसे करके मिट्टी साफ करके फमसाउ बी वुजूहिकुम अपने फेस का मसा करे, व अयदीयकुम फिर उसके बाद अपने हाथों का मसा करे। ये करेक्शन कर दिया, इंसानी गलती है, इंसान से आगे पीछे हो जाता है। पहले मैंने ये कह दिया करके हाथ पे मसा करके चेहरे पे फेरना है, तो वो मेरी गलती थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।